हाय दोस्तों, इस वीडियो में मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ HP का ये गेमिंग कीबोर्ड जिसका मॉडल नंबर है K500F। तो ये कीबोर्ड आपको बहुत ही कम शॉपिंग साइट्स पे देखने मिलेगा अवेलेबल, क्योंकि काफ़ी सारे साइट्स पे ये आपको आउट ऑफ स्टॉक दिखेगा। तो ऐसा क्यों है ये मैं आपको आगे वीडियो में ज़रूर बताऊंगा, तो बिना स्किप किए इस वीडियो को आप देख लीजिए। दोस्तों ये इसके बॉक्स की जो है पीछे की साइड है, यहाँ पे इसके कुछ फीचर्स दिए हुए हैं और यहाँ पे नीचे दिए हुए स्पेसिफिकेशंस। तो आप इसको पॉज करके देख सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट ये लेबल है। इस लेबल पे जो है ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है जुलाई 2024। इसकी MRP जो लिखी है वो है 1997 रुपीज़ और ये मेड इन चाइना है। और देखिए वायर कीबोर्ड है, ये वायरलेस नहीं है, ये वायर वाला कीबोर्ड है। अब बॉक्स के साइड में जो है इसके सिस्टम रिक्वायरमेंट्स दिए हुए हैं, लेकिन ज़्यादातर PC और लैपटॉप से जो है सभी तरह के कीबोर्ड्स कंपैटिबल ही होते हैं, तो आप इसको प्लग एंड प्ले करके डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे HP का सील लगा हुआ है, तो हमेशा याद रखिए कि आपको सील देखना है कि पूरा सील पैक होना चाहिए। अब सील को हम खोल के देख लेते हैं। अब सील को मैंने काट दिया है, तो अब इस बॉक्स को हम खोल के देख लेते हैं कि ये कीबोर्ड जो है वो किस तरह का है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से पैक हो गया है बॉक्स के अंदर। यहाँ पे इसके ऊपर जो है कवर भी डाला हुआ है पेपर का, और साइड में जो है थर्मोकोल की पैकिंग भी रखी हुई है ताकि इस कीबोर्ड को जो है किसी तरह का शॉक लगे डैमेज ना हो ट्रांसपोर्ट के दौरान। और इसका जो कवर भी है वो भी अच्छे क्वालिटी का है। और अब इस कवर से मैं कीबोर्ड को बाहर निकालता हूँ, तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि बहुत ही स्लिक और कॉम्पैक्ट सा कीबोर्ड है ये। इसका जो मेन कलर जो है वो है सिल्वर एल्यूमिनियम कलर, और जो सारे कीज़ है, सारे बटन जो है वो ग्लॉसी ब्लैक कलर के। और कीबोर्ड की जो नीचे की साइड है वो मैट फिनिश में है, लेकिन ऐसा ग्लिटर जैसा है, उसमें पूरा प्लास्टिक फिनिश में बनाया हुआ है। इसके ऊपर भी एक लेबल लगा है जिसमें इसका मॉडल नंबर, सीरियल नंबर सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। अब आपको बताना चाहूँगा इसके बटन्स थोड़े ऊपर होते हैं, थोड़ा स्पेस होता है बटन्स के बीच। और इसके आप अगर कीज़ देखोगे, जो बटन्स देखोगे, इसमें देखिए ट्रांसपेरेंट सा डिज़ाइन है। जो लेटरिंग और जो अल्फ़ाबेट दिए हुए हैं वो पूरे ट्रांसपेरेंट है, जिसकी वजह से जो लेटरिंग और नंबर इस पे दिए हुए हैं वो आपको इतने ठीक से विजिबल नहीं हो रहे, क्योंकि इसके कीज जो है वो ग्लॉसी ब्लैक कलर के। देखिए ये इसकी केबल है जिसकी लेंथ अच्छी खासी है। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, जैसे आप कीबोर्ड को कनेक्ट करोगे अपने PC या लैपटॉप से, तो इसके जो पूरे बटन जो है वो इल्यूमिनेट हो जाएंगे और उसकी विजिबिलिटी जो आपको अच्छे से मिल जाएगी। बॉक्स के अंदर हमें कुछ पेपर्स भी देखने मिलते हैं जिसमें सर्विस सेंटर की इन्फॉर्मेशन है, वारंटी कार्ड है और इसके यूज़र मैनुअल भी दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, इस कीबोर्ड को अब मैं अपने PC में कनेक्ट कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये कीबोर्ड किस तरह से दिखता है। अब दोस्तों मैंने अपने इस कीबोर्ड को जो है मेरे PC में कनेक्ट कर दिया है, और जैसे इसकी लाइट ऑन होगी तो आप देख सकते हैं पूरा बैकलाइट जो है इसमें इल्यूमिनेट हो जाएगा कुछ इस तरह से। और एक बार लाइट जो है वो चालू होने के बाद ये कीबोर्ड जो है इसका लुक ही पूरा चेंज हो जाता है, बहुत ही खूबसूरत दिखता है ये। और जो बटन से पूरे जो बटन की लेटरिंग और नंबर से वो आपको एकदम बहुत ही अच्छे से और क्लियरली विजिबल हो जाते हैं। दोस्तों सच में दिखने में बहुत ही सुंदर सा कीबोर्ड है ये, वन ऑफ द बेस्ट लुकिंग गेमिंग कीबोर्ड है। और इसमें कुछ सेटिंग्स भी दिए हुए हैं कि इस लाइट की जो ब्राइटनेस है, जो इसकी बैकलाइट है, उसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे फंक्शन और पेज अप डाउन करके आप इसकी जो बैकलाइट है उसकी ब्राइटनेस आप बढ़ाए घटा सकते हैं। और फंक्शन और अगर आप 1 की दबाएंगे तो इसमें जो इफेक्ट्स भी चेंज हो जाते हैं। तो जैसा इफेक्ट्स आपको अच्छा लगते हैं आप उसको वैसे रख सकते हैं, और इफेक्ट को जो है बंद भी कर सकते हैं फंक्शन और 1 नंबर की दबा के। दोस्तों जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि इसके जो बटन्स होते हैं वो थोड़े ऊपर की तरफ होते हैं एज़ कम्पेयर टू नॉर्मल कीबोर्ड जिसके कीज़ बहुत ही फ्लैट होते हैं। तो इसमें आपको थोड़े ऊपर की तरफ मिलते हैं बटन्स, क्योंकि इसमें बैकलाइट डिज़ाइन दिया हुआ है। तो अगर आपको लगे कि ये यूज़ करने में थोड़ा सा कठिन होगा या थोड़ा अलग होगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है।
जैसे आप नॉर्मल कीबोर्ड को यूज़ करते हैं बिल्कुल वैसा ये भी काम करता है, बिल्कुल उसी तरह से काम करता है। मुझे तो पर्सनली कोई फ़र्क नहीं लगा जो नॉर्मल कीबोर्ड और इसको यूज़ करने में, बिल्कुल दोनों सेम से ही लगते हैं। तो दोस्तों इस कीबोर्ड के साथ आपको 3 साल की वारंटी मिलती है, रिप्लेसमेंट वारंटी, अगर आप HP के सर्विस सेंटर जाते हो। तो एक्चुअल में कीबोर्ड को मैंने ख़रीदा था 2022 में कुछ 800 रुपये के आसपास, अब ये 1000 रुपये के आसपास आपको मिल जाएगा। तो मेरा कीबोर्ड जो है उसके कुछ कीज़ काम नहीं कर रहे थे, तो मुझे रिप्लेस होकर नया मिला हुआ है। और मैं देख रहा हूँ कि इसकी डिज़ाइन भी थोड़ी सी, मतलब जो बटन्स की जो लेटरिंग और जो फॉर्म्स है वो भी थोड़े अलग से, मतलब ये नया मॉडल मुझे मिला हुआ है HP की तरफ से। जो मेरा पुराना जो कीबोर्ड था उसकी डिज़ाइन बिल्कुल सिंपल सी थी, मतलब उसके फॉन्ट्स बहुत सिंपल से थे, जैसे इसके बॉक्स पैक पे दिया हुआ है बिल्कुल वैसे ही होता। तो दोस्तों ये कीबोर्ड दिखने में भी काफ़ी अच्छा है और इसमें आपको 3 साल की वारंटी भी मिलती है, और प्लस ये बहुत ही अच्छे ब्रांड का भी है। तो आप इस कीबोर्ड को ज़रूर खरीद सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। टिल देन गुड बाय एंड यू बेटर बी कूल।